फर्श पर चटाई और चटाई पर फरमाया जा रहा आराम। जी हाँ, वायरल हो रही इस तस्वीर को देखकर चौंकी नहीं, क्योंकि खर्राटे भरती ये मोहतरमा पहले मोबाइल चलाती हैं, फिर जैसे ही उन्हें नींद आने लगती है वो बदहवास होकर सो जाती हैं। दरअसल आपके स्क्रीन पर दिख रही ये तस्वीर है चित्रकूट की, जहां एक प्राथमिक विद्यालय की हेड टीचर स्कूल के क्लासरूम में चटाई बिछाकर आराम फरमा रही हैं और बच्चे गेहूं धुल रहे हैं, जबकि बच्चियां स्कूल परिसर में झाड़ू लगा रही हैं, जो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल ये वीडियो राजपुर तहसील के प्राथमिक विद्यालय राजापुर 2 का बताया जा रहा है। मामले पर लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह की अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। कहा जा रहा है कि स्कूल की टीचर क्लास में चटाई बिछाकर घंटों तक सोती रही, वहीं स्कूल के बच्चे गेहूं धुलते और झाड़ू लगा रहे हैं। ऐसे टीचर की करतूत को टीचर साथी ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जो अब तेजी से वायरल हो रहा है। फिलहाल ये वायरल वीडियो कब का है इसका कोई पता नहीं चल पाया है। इस मामले में विभागीय अधिकारियों ने चुप्पी साध रखी है। वहीं वायरल वीडियो प्राथमिक विद्यालय 2 राजापुर की हेडमास्टर निहारिका श्रीवास्तव का बताया जा रहा है। बहरहाल पंजाब केसरी इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए चित्रकूट से वीरेंद्र शुक्ला की रिपोर्ट। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।